कम ZX कॉफ अवधि के सिरप का वीडियो। उपयोग सूखी खांसी, बिना बलगम वाली खांसी के इलाज में किया जाता है। यहाँ इसके मुख्य प्रकार और उनके उपयोग दिए गए हैं। एक जेरेक्स कफ सिरप, ZX कॉफ सिरप। यह सूखी खांसी के लिए सबसे आम संस्करण है। मुख्य घटक इसमें डेक्साट्रोमेथॉर्फन, डेक्स्ट्रोमेथॉर्फन और क्लोरफेनिरामाइन, क्लोरफेनरामीन होता है। उपयोग यह दिमाग में खांसी के केंद्र की गतिविधि को कम करके सूखी खांसी को रोकता है। इसके अलावा यह एलर्जी के लक्षणों जैसे छींक आना, नाक बहना और आंखों से पानी आना में भी राहत देता है।